हेलो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं एसाम फार्मर यूट्यूब चैनल। अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना मत भूलिए। मेरा एक फ्रेंड है कमल देवरी, वो धेमाजी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है। उनका भी एक पिग फार्म है, तो आज हम वीडियो में उनका फार्म देखेंगे। उन्होंने कौन सा ब्रीड रखा है फार्म में वो भी देखेंगे, और डिस्क्रिप्शन में उनका नंबर और डिटेल्स दिया है, तो आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर एक फीमेल हेम्पशायर है। अभी आप देख पा रहे हैं पिगलेट भी है, 5 पिगलेट है हेम्पशायर का, और वो क्रीप रूम है पिगलेट रखने के लिए। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो ब्लैक है ना, वो असम का लोकल है, लोकल ब्रीड है। और जो व्हाइट है वो तो यॉर्कशायर है। हमारे यहाँ पर जो लोकल ब्रीड है घुंघरू, वो ज़्यादा पालते हैं लोग, उसका डिमांड ज़्यादा है यहाँ पर। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये भी लोकल ही है। यहाँ पर एक मेल है यॉर्कशायर का, बोर है। और आप देख पा रहे हैं रूम बहुत बड़ा है, बड़ा साइज का रूम बनाया है। यहाँ पर तो 4-5 पिग रह सकते हैं, जितना बड़ा रूम बनाया है अभी। यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं यॉर्कशायर का फीमेल है 2। और फार्म कम्प्लीटली क्लीन है, आप देख पा रहे हैं। और फार्म ड्राई फीड में है। ये भी एक यॉर्कशायर ही है। और यहाँ पर भी एक आपका है, यहाँ पर आपका एक और यॉर्कशायर है, देख पा रहे हैं आप भी। अभी फार्म का सफाई कंप्लीट हो गया है और फीड देने का टाइम हो गया है, तो फीड नहीं मिला इसलिए बहुत चिल्ला रहा है। आप पिगलेट का वेट देख सकते हैं, कितना अच्छा वेट गेन किया है, और 60 डेज कंप्लीट हो गया है पिगलेट का। और आप देख सकते हैं पिगलेट का शाइनिंग कितना अच्छा है। जो लोकल है ना ब्लैक वाला, वो उसका वेट थोड़ा कम है। बाकी जो यॉर्कशायर है ना, उसका तो वेट अच्छा है। वो उसका वेट तो 17 केजी प्लस होना चाहिए। और जो ब्लैक है उनका भी 14 से 13 केजी के अंदर है, तो अच्छा वेट गेन किया है। मेरा वीडियो देखकर आप लोग को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल। थैंक यू।